हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अकीक अपने हाथों में पहना। क्या आप जानते हैं कि अकीक पत्थर के क्या फवायद हैं और इसके पहनने से आपके जिस्म में कौन कौन सी तब्दीलियां रूनुमा होती हैं? अगर नहीं तो जानिए इस वीडियो में। दुनिया में कीमती पत्थरों की बेशुमार इकसाम पाई जाती हैं। याकूत, मरजान, फिरोजा, नीलम और अकीक वगैरह से अक्सर लोग शनासाई रखते हैं, लेकिन चूंकि हमारा आज का मौजू सिर्फ अकीक है, जो कि 3री या 4th सदी कब्ल मसीह में एक यूनानी फिलासफर ने दरियाए अकीटा से दरियाफ्त किया और मुमकिना तौर पर यही इसकी वजह तस्मिया भी है। इसके कई एक मजीद इकसाम हैं। बुनियादी तौर पर इसका मिजाज सर्द और खुश्क बताया जाता है। एक रिवायत के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी यमनी अकीक का इस्तेमाल फरमाते थे, जबकि पुराने जमाने में इसे बतौर तावीज और बुखार से निजात के लिए भी इस्तेमाल किया जाता था। ये सूरज की अल्ट्रावायलेट शुआओं को न्यूट्रल शुआओं में तब्दील करके जिस्म में मुंतकिल करता है, जिससे तवानाई हासिल होती है। अकीक में अकीक यमनी, जर्द और स्याह अकीक ज्यादा पसंदीदा समझे जाते हैं। फुलादी जिस्म रखने वाला ये पत्थर सिलिका और आतिशगीर मादों से तैयार होता है। माहिरीन इल्मे नजूम इसे ब्रुज सुल्तान, अकरब और सुमला अफराद को पहनने के लिए तजवीज करते हैं, जबकि अकीक स्याह ब्रुज दिल्लू, अकीक यमनी ब्रुज हमल और जर्द अकीक ब्रुज जोजा के लिए बाइस बरकत समझा जाता है। वो राय देते हैं कि इसे पाकीज़ा जिस्म के साथ ही पहनना चाहिए। वो लोग जो इसकी तलाश में सरगर्दा रहते हैं की इतला के लिए बताते चलें कि इसके ज़खायर ब्राजील, अर्जेंटीना, यूरुग्वाय, मेक्सिको, पोलैंड, भारत और ऑस्ट्रेलिया में मिलते हैं। इस पत्थर को खरीदने से कबल ये चीज खास तौर पर ध्यान में रहे कि इस पर कोई मामूली सी दरार भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये इसकी फ्रिक्वेंसी में खलल डालती है। अकीक हमेशा बिलिहाज रंग अपने पहनने वाले पर असरात मुरत्तब करता है। किस रंग के अकीक के क्या असरात हैं आप भी जानिए। स्याह अकीक, काला अकीक, इसे अमूमन खुशहाली, जमा मर्दी और जिंदगी की जंग में कामयाबियां हासिल करने के लिए पहना जाता है। सब्ज अकीक, ये आपकी कुव्वत फैसला और मामलात को जांचने में मुआवन होने के साथ साथ ज़हनी और जज्बाती तौर पर लचक पैदा करने में भी मुआवन साबित होता है। गुलाबी अकीक, इस पत्थर में न सिर्फ आपकी शख्सियत में कशिश बल्कि गमजदा दिलों में खुशी पैदा करने की सलाहियत तस्लीम की जाती है। सफेद धारीदार स्याह अकीक, सफेद धारीदार काला अकीक, इस पत्थर में ये खूबी पाई जाती है कि ये अपने पहनने वाले को कबलज वक्त ही वाकयात से खबरदार कर देता है। नीला अकीक, मामलात को बेहतर तौर पर हल करने के साथ साथ एहसास तहफ्फुज पैदा करना इसकी खूबियों में शामिल है। भूरा अकीक, ये इंसानी जहानत में इजाफे का सबब बनते हुए तनाजात में, लड़ाई झगड़ों में फतह दिलाने का सबब बनता है। नारंगी ब्राउन अकीक, ये न सिर्फ जिंदगी की राहों में आने वाली रुकावटों को दूर करने बल्कि माली मामलात में खुशहाली लाने का सबब भी समझा जाता है। सफेद धागेदार जामनी अकीक, पुरमगज और मुदल्लल गुफ्तगू का फन सीखने के लिए अमूमन माहिरीन नजूम ये पत्थर पहनने का मशवरा देते हैं, जबकि क्रीमी पीला अकीक आप में मुस्तकिल मिजाजी का बायस बनता है और आतिशी अकीक को जिंदगी के मामलात में हिफाजती ढाल का नाम दिया जाता है। मजहबी अकायद के मुताबिक अकीक इंसान को काले जादू और नागहानी आफात से महफूज रखते हुए पाकीज़ा जिंदगी की तरफ रागिब करता है। कहा जाता है कि इसे पहनने वाला शख्स कभी तंगदस्त नहीं होता। जिंदगी में इज्जत और कामयाबी इसके कदम चूमती है, जबकि ये मूजी बीमारियों यानी जहरीले कीड़ों, पत्थरी और तिल्ली के इमराज में सूदमंद समझा गया।